चौथे चरण में उत्तर प्रदेश की 13 लोकसभा सीटों पर शांतिपूर्ण मतदान संपन्न। शाम 5 बजे तक 53.23% हुआ मतदान। सुरक्षा को लेकर चुनाव आयोग ने किए व्यापक बंदोबस्त। भाजपा अध्यक्ष अमित शाह ने प्रतापगढ़ में एक जनसभा को संबोधित करते हुए कहा कि उनकी सरकार यदि दोबारा सत्ता में आती है तो जम्मू कश्मीर से धारा 370 को हटाया जाएगा। कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा ने चित्रकूट में एक जनसभा को संबोधित करते हुए कहा कि उनकी सरकार के सत्ता में आने पर संसद एवं विधानसभाओं में महिलाओं को 33% आरक्षण दिया जाएगा। बाहुबली नेता अतीक अहमद को एमपी एमएलए कोर्ट ने झटका देते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ उनके चुनाव लड़ने के मंसूबे पर फेरा पानी। नमस्कार, मैं हूं दिलशाद। समाचार विस्तार से शुरू करें इससे पहले आपको बता दें कि आज चौथे चरण का मतदान था। आइए सीधे चलते हैं दिल्ली, जहां पर सुनते हैं क्या कुछ जानकारी दी जा रही है चुनाव के बारे में। इफ यू मे रिकॉल, पोलिंग इन 8 विल्लोर पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूएंसी ऑफ तमिलनाडु वाज रेसिंडेड बाय द कमीशन। द डेट्स फॉर द सेम विल बी अनाउंस्ड बाय द कमीशन इन द ड्यू कोर्स ऑफ टाइम। अ टोटल ऑफ 22 स्टेट्स एंड यूनियन टेरिटरीज excluding Vellore had completed their polling by third phase with the curtains coming down in the states of Maharashtra and Odisha today. The tally of states where the polling has been fully completed goes up to 24. The states which opened up to the polling today were Jharkhand, Madhya Pradesh and Rajasthan. Jharkhand and Madhya Pradesh go to polls in 4 phases. Beginning today, Rajasthan has polling in 2 phases, with 13 of its 25 parliamentary constituencies having gone to poll today, and the remaining 12 on May 6, 2019. Besides these, the fourth phase encompassed Bihar, Jammu and Kashmir, Uttar Pradesh, and West Bengal, each concluding their matching phases. Let's take a quick look at the electoral journey traversed so far. The voter turnout in phase 1 was 69.50%. It was 69.44% in phase 2 and 68.40% in phase 3. If we look at the absolute number of voters who had turned out to vote in the corresponding parliamentary constituencies in 2014 election, more than 4.96 crore voters came out to vote in the first 3 phases of the national elections in 2019. This sizable increase is due to the credit of our voters who placed the call of the country before anything and everything else. In terms of the voters' turnout percentage also, putting the first 3 phases together, it's an increase of about 0.657% as compared to 2014 election. This national elections for the first 3 phases put together, compared to 2014, 6.79 crore more electors were on the roll. 79 crores more electors were on the roll. The size of electorate for the fourth phase of the poll held today was 11.9 crores, of which women voters were 5.7 crores. A glance at the figures of our persons with disabilities give us another reason for being optimistic. The number of persons with disabilities electors was 1.7 lakh in phase 1, 8.52 lakh in phase 2, 9.98 lakhs in phase 3, and more than 10 lakhs today in phase 4 of the polls. The elections for the fourth phase today were completed from 1.46 lakh polling stations. As all of you are aware, the assembly elections were being held simultaneously with national elections in the 4 states of Andhra Pradesh, Odisha, Sikkim and Arunachal Pradesh. It is quite heartening to announce the completion of the polling for all the assembly polls today. Now some of the moments of gracias. The first and foremost, I would like to thank millions of voters who braved this scorching heat
इन ऑर्डर टू कम आउट एंड कास्ट देयर वोट. इट्स क्वाइट एनकरेजिंग टू सी. तो ये थे नई दिल्ली से निर्वाचन आयोग से उमेश सिन्हा, जो सीधे बता रहे थे कि चौथे चरण के चुनाव में क्या कुछ रहा, उसकी विस्तार से पूरी जानकारी, चुनाव कैसा रहा इसकी जानकारी दे रहे थे. अब आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि पूरे देश में चौथे चरण के लिए 71 संसदीय क्षेत्रों में आज मतदान हुआ. प्रदेश की 13 लोकसभा सीटों पर 5 बजे तक 53.23% मतदान हुआ. इसमें प्रदेश के शाहजहांपुर, खीरी, हरदोई, मिश्रिख, उन्नाव, फरुखाबाद, इटावा, कन्नौज, कानपुर, अकबरपुर, जालौन, झांसी और हमीरपुर में मतदाताओं ने अपने अपने मत का प्रयोग किया. इन चुनावों में पिछली बार डिंपल यादव को छोड़कर सारी सीटें भाजपा ने जीती थी. कन्नौज से सपा की डिंपल यादव, उन्नाव से भाजपा के सचिदानंद हरिसाक्षी, कानपुर से भाजपा प्रत्याशी सत्यदेव पचौरी और पूर्व केंद्रीय मंत्री श्रीप्रकाश जायसवाल, इटावा से भाजपा प्रत्याशी रामशंकर कठेरिया और फरुखाबाद से कांग्रेस के पूर्व मंत्री सलमान खुर्शीद चुनाव मैदान में हैं. सुबह से ही लोग मतदान केंद्रों पर लंबी कतार लगाकर लोग मतदान कर रहे थे. चुनाव में सुरक्षा को लेकर चुनाव आयोग ने व्यापक बंदोबस्त किए थे. तो कानपुर में मतदान सुचारू रूप से संपन्न हुआ. यहां मुकाबला कांग्रेस प्रत्याशी श्रीप्रकाश, भाजपा के सत्यदेव पचौरी और सपा बसपा गठबंधन से राम कुमार अपनी किस्मत आजमा रहे हैं. 5 बजे तक कानपुर में 48.37% मतदान हुआ. कानपुर देहात की अकबरपुर लोकसभा में आज सुबह से ही मतदान केंद्रों पर खासा उत्साह देखने को मिला. यहां भारतीय जनता पार्टी से देवेंद्र सिंह भोले, कांग्रेस से राजाराम पाल और गठबंधन से निशा सचान समेत 14 प्रत्याशी मैदान में हैं. 5 बजे तक अकबरपुर में 51.40% मतदान हुआ. इटावा में चौथे चरण के लिए मतदान में विभिन्न पोलिंगों पर कई प्रकार की विविधता भी नजर आई. गर्भवती महिलाओं, दिव्यांगों व साथ आए छोटे छोटे बच्चों के लिए विशेष पंडाल बनाए गए थे. बुजुर्ग, युवा, पुरुष, महिलाएं सभी संतुष्ट नजर आ रहे थे. 5 बजे तक इटावा में 53.72% मतदान हुआ. लखीमपुर खीरी तराई क्षेत्र में भी आज सवेरे से ही मतदान के लोग लंबी कतारों में दिखाई पड़े. सभी उम्र के मतदाता मतदान के लिए मतदान केंद्रों पहुंचे. 5 बजे तक खीरी में 60.14% मतदान हुआ. हरदोई में लोगों ने लंबी कतारों में लगकर मतदान किया. पूर्व मंत्री और राज्यसभा सदस्य अशोक वाजपेयी ने अपनी पत्नी के साथ रफी अहमद किदवई कॉलेज में अपना मतदाता पहचान पत्र दिखाकर मतदान किया. 5 बजे तक हरदोई में 54.80% मतदान हुआ. बुंदेलखंड के हमीरपुर में भी मतदाता अपने प्रतिनिधि को चुनने के लिए लंबी लंबी कतारों में मतदान करने बूथ पर पहुंचे. नए मतदाता और उम्रदराज लोग उत्साह के साथ अपने मताधिकार का प्रयोग किया. 5 बजे तक हमीरपुर में 56% मतदान हुआ. उन्नाव में आज सुबह से ही मतदान केंद्रों पर बुजुर्ग, युवा से लेकर विकलांग सहित सभी लोगों ने बढ़ चढ़कर मतदान किया. पहली बार वोट डालने वाले युवाओं में मतदान को लेकर काफी उत्साह दिखा गया. 5 बजे तक उन्नाव में 53.40% मतदान हुआ. फरुखाबाद में सुबह से ही मतदाताओं की लंबी कतारों में पहली बार वोटर बनी युवतियों में विशेष उत्साह दिखाई पड़ा. कई मतदाता मतदान करने के बाद सेल्फी पॉइंट में फोटो भी ली. 5 बजे तक फरुखाबाद में 53.43% मतदान हुआ. जालौन लोकसभा में चौथे चरण के लिए मतदान केंद्रों पर सुबह से ही बूथों पर लंबी लंबी कतारें मतदाताओं की देखने को मिली. जालौन की लोकसभा की सुरक्षित सीट में 5 प्रत्याशी मैदान में हैं. 5 बजे तक जालौन में 53.55% मतदान हुआ.
झांसी में भी सुबह से ही मतदाताओं की लंबी कतारें मतदान केंद्रों पर देखने को मिली। इस बार युवा मतदाताओं ने लंबी कतारों में वोट डालकर भविष्य के भारत तथा देश के विकास के लिए अपने मताधिकार का प्रयोग किया। 5 बजे तक झांसी में 56.54% मतदान हुआ। वहीं कन्नौज लोकसभा सीट पर सुबह से ही मतदाताओं में अपने मताधिकार को लेकर जबरदस्त उत्साह देखने को मिला। दोनों पहरे से दिव्यांग महिला मतदाता हो या फिर 92 साल के बुजुर्ग मतदाता, सबने अपने मताधिकार का प्रयोग किया। 5 बजे तक कन्नौज में 55.22% मतदान हुआ। और बात चल रही चौथे चरण की, आगे बढ़ते हैं। आपको बताते हैं कि झांसी संसदीय सीट के अंतर्गत आने वाले ललितपुर जनपद की दोनों विधानसभा में मतदान आज सुबह 7 बजे से शुरू हो गया और शाम 6 बजे तक चला। ललितपुर में 104 सेक्टर बनाए गए, 14 जोन में बांटा गया, 87 बूथ पर वेबकास्टिंग कराई गई। सुरक्षा की दृष्टि से पुलिस अधीक्षक कैप्टन MM बेग ने पैरामिलिट्री फोर्स सहित भारी पुलिस बल तैनात किया गया। मध्य प्रदेश की सीमाओं पर बैरियर बनाकर निगरानी की गई। ललितपुर में 5 बजे तक मतदान का प्रतिशत 56.54 हुआ। और चौथे चरण के मतदान के लिए आज हमीरपुर लोकसभा सीट पर शांतिपूर्ण ढंग से मतदान संपन्न हुआ। हमीरपुर महोबा तिंदुवारी लोकसभा सीट के चुनाव मैदान में 14 प्रत्याशी अपनी किस्मत आजमा रहे हैं। आज सुबह से ही मतदाताओं को खासी समस्याओं का सामना करना पड़ा। आज मैंने पहली बार वोट डाला। अच्छा, क्या वोट डाल के बहुत अच्छा लगा जी। सिर्फ इसलिए कि हम अपने एरिया के डेवलपमेंट के लिए अच्छा प्रतिनिधि चाहते हैं। उधर जनपद शाहजहांपुर में आज बूथ संख्या 166 पर कांग्रेस के पूर्व मंत्री जितिन प्रसाद ने अपने परिवार के साथ मतदान किया। इस दौरान उन्होंने मीडिया से बात करते हुए कहा कि देश में कांग्रेस का माहौल है, लोग न्याय योजना का समर्थन कर रहे हैं, कांग्रेस की सोच सबका साथ सबका विकास के तहत पूरे भारतवर्ष से जीत की खबर आ रही है। जो लोग भ्रम पाले हुए हैं, जनता उन्हें करारा जवाब दे रही है। अंडरकरंट चल रहा है, कांग्रेस की तरफ माहौल है। जो हमारी न्याय योजना है, 72,000 रुपये प्रति वर्ष और 6,000 रुपये प्रति माह जो देश के गरीबों जरूरतमंद को उपलब्ध कराई जाएगी, उसके प्रति खास दिखने को मिल रहा उत्साह है। और लोगों के जो कांग्रेस की सोच है, वो जो सबको साथ लेके चलने की, उसके प्रति अब देखिएगा कांग्रेस के बहुत बढ़िया प्रदर्शन। पूरे भारतवर्ष से खबरें आ रही, उत्तर प्रदेश में भी और शाहजहांपुर में भी। आप देखिएगा कांग्रेस का इतना बढ़िया प्रदर्शन होगा कि लोगों की आंखें खुल जाएंगी। जो लोग टीका टिप्पणी करते हैं और जो लोग सत्ता में रहे हैं और अहंकार में हैं, उन्हें इस बार जनता सही आईना दिखाएगी। वहीं जनपद शाहजहांपुर में भाजपा की कृष्णा राज अपने परिवार के साथ भाजपा प्रत्याशी अरुण सागर के समर्थन में वोट करने पहुंची। उस दौरान उन्होंने कहा कि 2014 की तरह इस बार भी प्रदेश में 73+ से लौट कर, क्योंकि देश की सरकार ने विकास और आतंकवाद पर मजबूती से काम किया है, पूरा देश दोबारा भाजपा की सरकार बनाने को उत्साहित है। देख रहे हैं कि देश का सबसे बड़ा एजेंडा जो आतंकवाद पे जो है, हमारा जो हम बहुत नियंत्रण हमारे देश की सरकार ने किया है, मोदी जी ने किया है, जिसके कारण युवा उत्साहित है, पूरा देश उत्साहित है। और हम देख पाएंगे कि उत्तर प्रदेश में 73+ ही होगी, उससे कम नहीं होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। आज प्रिया कुमार अपर महानिदेशक समाचार ने लखनऊ समाचार एकांश में आकर यहां प्रसारित होने वाले समाचारों की जानकारी ली और गुणवत्ता युक्त समाचारों का प्रसारण कर लोगों तक पहुंचाने के लिए दिशा निर्देश दिए। उन्होंने न्यूज रूम का निरीक्षण किया तथा न्यूज में काम करने वाले लोगों से बात कर आ रही समस्याओं को भी जाना। समाचार एकांश की प्रभारी निदेशक यास्मीन फारूकी तथा सहायक निदेशक राजीव चतुर्वेदी से समाचारों को लोगों की अभिरुचि के अनुसार कैसे बनाया जाए, इस संदर्भ में बात की। उन्होंने जनता तक सही और सटीक सूचनाएं देने के लिए समाचार एकांश की सराहना भी की। समाजवादी पार्टी ने प्रदेश में निष्पक्ष चुनाव के लिए प्रदेश के पुलिस महानिदेशक को पद से हटाने की मांग की है। समाजवादी पार्टी के प्रतिनिधिमंडल ने आज मुख्य निर्वाचन अधिकारी से मिलकर इस संबंध में ज्ञापन सौंपा है। पार्टी के सांसद धर्मेंद्र यादव, मुख्य प्रवक्ता राजन चौधरी सहित कई वरिष्ठ नेता प्रतिनिधिमंडल में शामिल रहे। ज्ञापन देने के बाद पत्रकारों से बातचीत में कहा कि सत्तारूढ़ भाजपा सरकार सरकारी मशीनरी का दुरुपयोग कर रही है। लेकिन जो चुनाव में ये शुचिता की बात करते थे, आदर्श की बात करते थे, खुद मंत्री वोटिंग के दिन मेरे खुद क्षेत्र में रुके हुए थे, इसी तरह का हाल आज कन्नौज में किया, रामपुर में भी इसी तरह की परेशानी पैदा की गई।
तो ये मैं समझता हूँ आपके माध्यम से पूरे देश को बताना चाहता हूँ कि बीजेपी के लोग चुनाव के अंदर पूरे के पूरे सिस्टम का दुरुपयोग करके चुनाव जीतना चाहते हैं, लेकिन जनता और कार्यकर्ता बहुत मजबूती से अड़े हुए हैं, डटे हुए हैं। इसलिए चूंकि चुनाव आयोग जैसी व्यवस्था है, इस व्यवस्था में हम लोग भरोसा रखते हैं, इसलिए पार्टी की तरफ से हम लोग अपनी बात को कहने आए। उन्होंने मुझे आश्वासन दिया है और मैं उम्मीद करता हूं कि वो कार्रवाई करेंगे। और उधर कांग्रेस नेता एवं उत्तराखंड के पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत ने आरोप लगाया है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और भाजपा अध्यक्ष अमित शाह निर्वाचन आयोग द्वारा जारी गाइडलाइन का खुलेआम उल्लंघन कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि दोनों नेता अपने भाषणों में सेना और सैनिकों की शहादत का बार बार जिक्र कर रहे हैं। इस समय जिस तरीके से प्रधानमंत्री जी और अमित शाह जी चुनाव आयोग के ही निर्देश का वायलेशन कर रहे हैं, उसका उल्लंघन कर रहे हैं। चुनाव आयोग ने कहा है कि सैनिकों की बहादुरी, सेना को लेकर के कोई राजनीतिक दल उसको अपने चुनाव प्रचार का हिस्सा नहीं बनाएगा। जबकि मोदी जी और अमित शाह जी निरंतर जो इससे रिलेटेड घटनाएं हैं, घटनाक्रम हैं, उनका जिक्र करके अपने राजनीतिक विरोधियों पर प्रहार करने के लिए झूठ का मुलम्मा चढ़ा करके लोगों के सम्मुख परोस रहे हैं। समाचार अभी और भी हैं, पहले लेते हैं छोटा सा विराम। अब नेता जनता के द्वार, दावों और वादों की होगी पड़ताल, क्या चाहती है जनता, नेताओं का रिपोर्ट कार्ड जनता के हाथ, लोकतंत्र का उत्सव जनता है भागीदार। देखिए जनादेश 2019 रोजाना 7:30 से 8 बजे डीडी उत्तर प्रदेश पर। और उधर भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह ने आज प्रतापगढ़ के मिश्रपुर में एक जनसभा को संबोधित किया। इस अवसर पर उन्होंने कहा कि इस बार नरेंद्र मोदी की सरकार बनने पर कश्मीर से धारा 370 को हटाया जाएगा। वहीं गठबंधन पर निशाना साधते हुए अमित शाह ने कहा, यदि गठबंधन की सरकार बनती है तो हफ्ते के अलग अलग दिनों में अलग अलग दलों का व्यक्ति प्रधानमंत्री बनेगा। ये राहुल बाबा कहते क्यों हटा रहे हो? राहुल बाबा आप कितना भी छटपटाओ, हम धारा 370 को हटाकर कश्मीर को हमेशा के लिए शांति के रास्ते पर ले जाने का काम ये भारतीय जनता पार्टी। वेरी गुड। आज गोंडा लोकसभा के डुमरिया डी के इंटर कॉलेज में लोकसभा कैसरगंज और लोकसभा गोंडा के प्रत्याशियों के पक्ष में चुनावी जनसभा को संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कांग्रेस को निशाने पर रखा, कांग्रेस पर आतंकवादियों को प्रेशर देने वाली पार्टी बताया, भाजपा की योजनाओं को गिनाया। दोनों प्रत्याशी गोंडा और कीर्तिवर्धन सिंह और कैसरगंज के ब्रजभूषण सिंह को जिताने की अपील की। वहीं मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कौशाम्बी संसदीय क्षेत्र के अंतर्गत कुंडा कस्बे के एसपी इंटर कॉलेज में भाजपा की चुनावी सभा को संबोधित करते हुए कहा कि देश एक बार फिर मोदी को प्रधानमंत्री के रूप में देखना चाह रहा है। योगी ने कांग्रेस पर वार करते हुए कहा कि जिनसे अमेठी और रायबरेली का विकास ना हुआ, देश की बागडोर संभालने का सपना देख रहे हैं। कई बार हुआ है जब आतंकवादियों को सही जवाब देने के लिए जिस दृढ़ इच्छा शक्ति का परिचय भारत के राजनीतिक नेतृत्व के अंदर देखना चाहिए था, प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने वो करके दिखाया। आज आप देख रहे होंगे, 5 वर्ष में आपने देखा होगा, 2004 से 2014 तक 10 वर्षों तक कांग्रेस नेतृत्व की सरकार थी। नक्सलवाद, आतंकवाद, अलगाववाद देश के 270 से अधिक जनपदों तक फैल चुका था और आज 5 वर्ष से प्रधानमंत्री मोदी जी हैं, ये 270 से घट करके 5 से 6 जिलों तक सीमित रह गया है। और विश्वास करिए मोदी जी पर, भाइयों बहनों,
मोदी जी को फिर से एक बार प्रधानमंत्री बनने दीजिए। आतंकवाद नक्सलवाद सदैव से भारत की धरती से समाप्त होता हुआ दिखाई देगा, इस संकल्प के साथ भारतीय जनता पार्टी आज आपके सामने आई है। और इधर लखनऊ में पांचवें चरण के लिए होने वाले चुनाव के लिए सभी प्रत्याशियों ने अपनी ताकत झोंक रखी है। भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी गृहमंत्री राजनाथ सिंह लगातार लखनऊ की जनता के बीच प्रचार में मौजूद हैं और लोगों से जनसंपर्क कर विकास के नाम पर वोट मांग रहे हैं। उन्होंने कहा कि लखनऊ के विकास को हमने तरजीह दी है और आने वाले समय में लखनऊ को देश का सबसे अच्छा शहर बनाएंगे। मैं तो आप लोगों से भी अनुरोध करना चाहूंगा, लखनऊ की जो परंपरा है, लखनऊ की जो तहजीब है, लखनऊ की जो एक पहचान है, उसको बहनों भाइयों हम सब लोगों को बनाकर रखना है। और इसी रूप में लखनऊ भारत में ही नहीं बल्कि दुनिया के दूसरे देशों में भी जाना जाता है। आप लोगों ने 2014 में नरेंद्र भाई मोदी के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनाई, लगभग 5 वर्षों का समय गुजर चुका है, लेकिन आप भी यह महसूस करते होंगे कि हमारा भारत दुनिया में तेजी के साथ आगे बढ़ा है। 4.5 वर्षों के अंदर ही भारत ने इतनी प्रगति की है कि हमारा भारत जो दुनिया के टॉप 10 देशों में 9वें स्थान पर खड़ा था, वह जंप लेकर आज 6ठे स्थान पर पहुंच गया है। उधर कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा ने बांदा चित्रकूट के पार्टी प्रत्याशी बाल कुमार पटेल के समर्थन में जनसभा की। उन्होंने कहा कि देश का नौजवान और किसान समस्याओं से त्रस्त है। सन 2014 में भाजपा ने जो वादे किए थे वो पूरे नहीं किए। आज नौजवान बेरोजगार है, 5 साल में 50,000 रोजगार भी नहीं दिया। मोदी सरकार ने मनरेगा को कमजोर किया, सत्ता में आने पर मनरेगा को मजबूत किया जाएगा। गरीब परिवार को सालाना 72,000 रूपये सालाना दिए जाएंगे। संसद में महिलाओं को 33% आरक्षण, शिक्षा और स्वास्थ्य पर ध्यान दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि सरकारी पाठशाला में 12वीं तक मुफ्त शिक्षा दी जाएगी। मेरी समझ में सरकार का कार्य होता है कि जनता के कंधों से बोझ उठाए। जो आप समस्याओं से लदे हुए हैं उन समस्याओं को हल्का करें। पिछले 5 सालों में आपने खुद देखा है कि किस तरह से आपको प्रताड़ित किया गया है। चाहे किसान को लीजिए, आप सब किसानी करते हैं। 2014 में भाजपा ने वादा किया था कि वो गौशालाएं बनाएंगे। बताइए, गौशालाएं बनी? आज जो अन्ना पशु की समस्या है उससे कौन परेशान है, बताइए? बाराबंकी लोकसभा सीट में कांग्रेस प्रत्याशी तनुज पुनिया के पक्ष में छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने जनसभा की। कहा कि कांग्रेस न आतंकवादियों से रिश्ता रखती है न ही नक्सलवादियों से। उन्होंने कहा कि हमने आतंकवाद में अपने बड़े नेताओं को खोया है। आतंकवाद से संबंध उसका हो सकता है, कांग्रेस का नहीं, क्योंकि हमने महात्मा गांधी को खोया है, राजीव जी को खोया है, इंदिरा जी को खोया है। हमारे संबंध आतंकवादियों के साथ कतई नहीं हो सकते। सर, पुलवामा की घटना घटी लेकिन आज तक की जांच नहीं हुई। ये वही लोग हैं जो होटल राज में जब आतंकी हमला होता है सूट बदलने के नाम से तत्कालीन गृहमंत्री की इस्तीफा मांग लेते हैं। उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य ने भदोही के मोड़ में पार्टी प्रत्याशी के समर्थन में एक जनसभा को संबोधित किया। वाराणसी से पीएम मोदी के खिलाफ फौजी तेज बहादुर यादव को सपा प्रत्याशी बनाए जाने पर उन्होंने कहा कि वाराणसी में सपा बसपा और कांग्रेस की जमानत जब्त हो रही है। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस बार जीत का विश्व रिकॉर्ड बनाएंगे। याद रखना, जो अखिलेश यादव जी अपने बूढ़े पिता के नहीं हुए, जो अपने सगे चाचा के नहीं हुए, वो नकली बुआ के हो सकते हैं क्या? अब वो अपने पिता के नहीं हुए, चाचा के नहीं हुए और नकली बुआ के हो नहीं सकते, तो आपके होंगे क्या? भारतीय जनता पार्टी पर आरोप लगाते हैं कि भारतीय जनता पार्टी केवल गरीबों का काम करती है।
लोगों के जीवन में खुशी लाने का काम करती है। और लोकसभा चुनाव के अंतिम चरण के लिए हो रहे नामांकन के क्रम में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के मुकाबले ताल ठोक रहे उम्मीदवारों ने नामांकन के अंतिम दिन भारी गहमागहमी के बीच अपना नामांकन किया। अप्रत्याशित घटनाक्रम में गठबंधन की पूर्व घोषित प्रत्याशी शालिनी यादव के स्थान पर बीएसएफ के बर्खास्त जवान तेज बहादुर यादव को टिकट थमाकर उनका भी नामांकन करवाया गया। इस संबंध में पार्टी का कहना था कि नाम वापसी के अंतिम दिन 2 मई को शालिनी यादव का नामांकन वापस ले लिया जाएगा। इस प्रकार से तेज बहादुर यादव पार्टी के अधिकृत प्रत्याशी होंगे। इसके पूर्व कांग्रेस के प्रत्याशी अजय राय ने भारी भरकम जुलूस के साथ कलेक्ट्रेट परिसर में अपना नामांकन दाखिल किया। वाराणसी में नाम वापसी की अंतिम तिथि 2 मई है। मतदान 19 मई को होगा और मतगणना 23 मई को संपन्न होगी। 2014 में वो बड़ी बड़ी बात लेकर आए थे, अच्छे दिन आने वाले हैं। अच्छे दिन कहाँ गए जनता के? 15 लाख रुपए यूं ही अकाउंट में आ जाएंगे, कहाँ गए? अकाउंट खुलवाया आपने जनधन योजना में, वो कहाँ गए? आपने 2 करोड़ लोगों को नौकरी देने की बात कही थी, वो कहाँ गए? ये सारी बातें आप बड़ी बड़ी बात करके आए थे, स्टार्टअप इंडिया, क्या क्या नारा आपने दिया था, न्यू इंडिया, स्मार्ट सिटी, क्वेटो, सब कहाँ गया? तो जनता जान चुकी है कि ये सब जुमले हैं। उत्तर प्रदेश के महाराजगंज लोकसभा क्षेत्र में नामांकन के अंतिम दिन भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी पंकज चौधरी ने अपना नामांकन दाखिल किया। इससे पहले उन्होंने सैकड़ों कार्यकर्ताओं के साथ रोड शो निकाला। रोड शो केंद्रीय वित्त राज्य मंत्री शिव प्रताप शुक्ल एवं बीजेपी के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष डॉ रमापति राम त्रिपाठी भी शामिल रहे। नामांकन के बाद बीजेपी प्रत्याशी पंकज चौधरी ने पत्रकारों से बातचीत करते हुए कहा कि पूरे देश में भारतीय जनता पार्टी विकास के मुद्दे पर चुनाव लड़ रही है। बीजेपी प्रत्याशी का नामांकन में पहुंचे केंद्रीय वित्त राज्य मंत्री शिव प्रताप शुक्ला ने पत्रकारों से बातचीत में कहा कि पहले चरण से लेकर चौथे चरण के मतदान में भारतीय जनता पार्टी एवं गठबंधन एनडीए वो पूरे बहुमत के साथ चल रहा है। जनता का पूरा समर्थन देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ है। देखिए, भारतीय जनता पार्टी पूरा चुनाव विकास के मुद्दे पे लेकर लड़ रही है पूरे देश में, और महाराजगंज में भी विकास का ही मुद्दा होगा। देखिए, प्रथम चरण से लेकर के और आज चौथे चरण की जो मतदान की स्थिति है उसमें भारतीय जनता पार्टी और उसका गठबंधन जो एनडीए है वह पूरे बहुमत के साथ चल रहा है। जनता का पूरा समर्थन देश के प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी के साथ है। और प्रयागराज एमपी एमएलए स्पेशल कोर्ट ने आज पूर्व सांसद अतीक अहमद की आपराधिक रिकॉर्ड को देखते हुए पेरोल देने से इनकार कर दिया। यह आदेश स्पेशल जज श्री पवन तिवारी ने सरकारी अधिवक्ता को सुनकर दिया। बाहुबली अतीक अहमद ने कोर्ट से मांग दिया था कि आप चुनाव लड़ेंगे, आचार संहिता लगते ही किसी ने टिकट नहीं दिया जिस पर हम निर्दलीय ही चुनाव वाराणसी से लड़ेंगे। पूर्व सांसद अतीक अहमद जो सीआरटीएस के मैटर में थाना नैनी में निरुद्ध हैं वर्तमान में, इन्होंने माननीय स्पेशल जज एमपी एमएलए कोर्ट में इस बात की दरखास्त दिया कि उन्हें शॉर्ट टर्म बेल चाहिए, क्योंकि उन्होंने ये कहा कि हमें वाराणसी से नामांकन भी करना है, चुनाव प्रचार भी करना है, अतः हमको शॉर्ट टर्म बेल दी जाए। माननीय न्यायालय श्री पवन कुमार तिवारी जी ने आज की तिथि सुनवाई के लिए नियत की गई थी। दोनों पक्षों को सुनने के बाद उन्होंने उनके प्रार्थना पत्र पर बल न पाते हुए आज खारिज कर दिया। और अब अंत में प्रमुख समाचार एक बार फिर। चौथे चरण में उत्तर प्रदेश की 13 लोकसभा सीटों पर शांतिपूर्ण मतदान संपन्न। शाम 5 बजे तक 53.23% हुआ मतदान। सुरक्षा को लेकर चुनाव आयोग ने किए व्यापक बंदोबस्त। भाजपा अध्यक्ष अमित शाह ने प्रतापगढ़ में एक जनसभा को संबोधित करते हुए कहा कि उनकी सरकार यदि दोबारा सत्ता में आती है तो जम्मू कश्मीर से धारा 370 को हटाया जाएगा। कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा ने चित्रकूट में एक जनसभा को संबोधित करते हुए कहा कि उनकी सरकार के सत्ता में आने पर संसद एवं विधानसभाओं में महिलाओं को 33% आरक्षण दिया जाएगा।
और बाहुबली नेता अतीक अहमद को एमपी एमएलए कोर्ट में झटका देते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ उनके चुनाव लड़ने के मंसूबों पर फेरा पानी। इसी के साथ समाचार समाप्त हुए। हमें दीजिए अनुमति। नमस्कार।